बॉक्सले घाणे तिकडे थोडंसं मुड़का। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। इस समय आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, इसकी वीडियो मैंने पहले भी अपलोड की थी। बहुत ही प्यारा पक्षी, बहुत ही सुंदर पक्षी, और काफी जो है लोगों की जो है गलत फहमी है इसको लेकर, काफी अंधविश्वास इस पक्षी को लेकर, और कुछ लोगों की वजह से इतना प्यारा जो पक्षी है ये, इसको लोगों ने जो है बदनाम करके रखा हुआ है। तो इसके बारे में थोड़ा सा मैं जानकारी देता हूं। पहले तो आपको इसको दिखाता हूं मैं नजदीक से। देखिए कितना प्यारा और कितना सुंदर, जिसको हम लोग उल्लू के नाम से जानते हैं। हिंदी में उल्लू, महाराष्ट्र में इसको गुबड़ के नाम से जानते हैं। अलग अलग भाषाओं में अलग अलग इसका नाम है। कुदरत का बनाया हुआ नायाब। तो आप देख सकते हैं जो इसके जो पंजे होते हैं ये काफी खतरनाक होते हैं। एक बार ये किसी को पकड़ लेता तो इतनी ताकत से पकड़ लेता है कि उससे छूटना जो है लगभग जो है नामुमकिन होता है। अभी दिन का वक्त है तो ये सो रहा है। ये देखिए, दिन के वक्त काफी सुस्त और आलसी होता है, और रात को उतना ही चुस्त। देखिए कितना बढ़िया, कितना प्यारा, कितना मासूम। पॉज कर दे रहा। तो इतना बढ़िया और इतना प्यारा, इतना मासूम जो ये पक्षी है, जिसको हम लोग उल्लू के नाम से जानते हैं और महाराष्ट्र में इसको गुबड़ के नाम से जानते हैं। आप देख सकते हो अभी दिन का वक्त है, इसलिए थोड़ी ये सुस्ती दिखा रहा है और सोने की कोशिश कर रहा है। काफी लोग इसको लेकर काफी अंधविश्वास है। कुछ लोग इसको शुभ मानते हैं, कुछ लोग इसको जो है अशुभ मानते हैं। कुछ लोगों का कहना है कि जैसे अगर हमने उल्लू को देख लिया तो हमारा दिन अच्छा नहीं जाएगा, या हमारे साथ कुछ हादसा हो सकता है। और कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि हमने उल्लू को देख लिया तो शायद हमारे साथ कुछ अच्छा होगा, हमारे पास शायद हमारे घर में अगर उल्लू आ गया तो हमारे घर में पैसे की बरसात होगी। तो इस तरह से जो है काफी लोगों की जो अंधश्रद्धा, अंधविश्वास है कि इसको अब अगर हमने पाल लिया, इसको घर में रखेंगे तो पैसे की बरसात होगी या कुछ बहुत कुछ अच्छा होगा। तो ऐसा कुछ होता नहीं है। जिस तरह आम पक्षी है, चिड़िया है, कौवा है, कोयल है, उस तरह एक पक्षी है जो कि रात के समय जो है एक्टिव होता है, रात के समय जो है शिकार पर निकलता है, रात के समय घूमना फिरना पसंद करता है। और कुछ इसके बारे में आपको थोड़ा सा बताता हूं मैं कि कुछ लोग कहते हैं कि उल्लू को जो है दिन में दिखाई नहीं देता, तो यह बात जो गलत है। ऐसा नहीं है, इसको दिखाई नहीं देता, उसे दिखाई देता है। लेकिन होता यह है कि ये सभी पक्षियों में एकदम अलग दिखाई देता है। जब ये दिन के वक्त अगर गलती से उड़ जाता है तो इसको बाकी पक्षी जो है बेरहमी से इसको मार देते हैं और इसको मारकर खा भी लेते हैं। यही कारण है कि ये जो है रात के वक्त बाहर निकलता है। और दिन के वक्त क्या होता है कि इसकी भगवान ने इसकी जो आंखें दी है, इसकी आंखें जो है दिन का जो प्रकाश है उसको ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर पाती। इस वजह से रात को निकलता है और रात को अपना शिकार करता है। और कुछ लोगों ने हमको पिछली वीडियो में पूछा था कि ये क्या खाता है। तो ये जो है मांस, मच्छी, मेंढक, छिपकली, गिरगिट, सांप, ये सब चीजों को ये खाता है। और इसी तरह जो एक प्रकृति का जो एक बैलेंस बना के रखता है। यानी कि थोड़े से हम कहें जिस तरह सांप जो है चूहों को खाकर, मेंढक को खाकर, छिपकली को खाकर एक बैलेंस बनाता है, उसी तरह ये पक्षी भी ऐसा ही करते हैं। तो इस जो पक्षी को लेकर काफी लोगों ने जो एक वाद विवाद बना के रखा था, फिर से एक बार बता देता हूँ। एक आम पक्षी है, इस पक्षी का कोई शुभ कोई अशुभ ऐसा कुछ लेना देना नहीं है। तो इस तरह हमको अंधविश्वास में पड़ना नहीं है। जब कभी आपको यह जब पक्षी दिखाई देता है, आप किसी सर्प मित्र को या किसी प्राणी मित्र को कॉल करें, ताकि हम इस बेजुबान प्राणी को पकड़कर सही तरीके से, सही इसके आवाज में जो है इसको हम लोग जो है मुक्त कर सके। एक बार आपको फिर से नजदीक से दिखा देता हूं। और इसके पंजे जो है काफी कुछ लोगों ने हमको पिछली वीडियो में यह पूछा था कि आप इसके पंख और पंजों को साथ में क्यों पकड़ते हैं। तो इसकी वजह यह है कि अगर हम लोगों ने अगर इसके पांव को नहीं पकड़ा तो इसके पंजे में इतनी ताकत है कि अपना जो शिकार को इस पंजे में जब एक बार पकड़ लेता तो इसका जो शिकार है इससे छूट नहीं पाता और ये हमको भी नुकसान कर सकता है। और अगर इसने अगर काफी जोरदार तरीके से हमको पकड़ लिया तो इन्फेक्शन होने के काफी चांसेस होते हैं। दूसरी बात, अगर हम लोग अगर इसके सिर्फ पंजों को पकड़ेंगे तो ये अपने पंख को जो है काफी जोरदार तरीके से फड़फड़ाता है, जिसकी वजह से वो डैमेज हो सकता है या उसका जो है पंख टूट सकता है। इसकी वजह से हमको इस तरह से इसको पकड़ना पड़ता है। आप देखिए कितना सुंदर, कितना प्यारा। एक बार नजदीक से आपको जूम करके दिखाता हूं मैं। देखिए ये है उल्लू पक्षी, बहुत ही प्यारा, और उसकी आंख काफी खूबसूरत है। देखिए इसकी चोंच, ये काटने की कोशिश भी करता है। देखिए ये देखिए, तो इसने आवाज भी निकाली, ये हमको वार्निंग देता है। ये इसके पंजे है, काफी खतरनाक इसके ये नाखून है।
तो लोगों से जो है हाथ जोड़कर एक गुजारिश है, एक अपील है कि इसको पालने की कोशिश ना करें, क्योंकि इसको अगर आप पालेंगे तो इसकी तो हालत खराब होगी और शायद आपको भी वन विभाग की जो है हत्या चढ़ना पड़ेगा और आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। तो इसको पालना नहीं है, ये पालने की चीज नहीं है, ये आजाद रहने वाला पक्षी है और ये आपको अगर दिख भी जाए तो कोई शगुन नहीं होता, ना कोई इसका अपशगुन होता है। अगर ये किसी गलत जगह पे या कहीं दुविधा में फंसा हुआ है, सर्प मित्र को आप कॉल करो, हम लोग इसको पकड़ेंगे, इसके नेचर में छोड़ेंगे। तो ये काफी सोने की कोशिश कर रहा है, बहुत ही प्यारा, बहुत ही मासूम, बहुत ही बढ़िया। और इसको हमने जो रेस्क्यू किया था, ये हमारे एरिया में हमने इसको रेस्क्यू किया था। पिंपरी चिंचवड़ में एरिया आता है मोशी में जादववाड़ी, वहां पे हमको एक ने सूचना दी थी कि कुछ कौवे जो है इसको मिलके मार रहे हैं और मौके में पहुंचकर जो है इसको हमने बचा लिया। एक बार फिर से आपको जूम करके दिखा देता हूं, देखिए उल्लू, इसको हम लोग इंग्लिश में आउल के नाम से जानते हैं। एक बार इसके जो है मैं आपको पंख खोलकर दिखाना चाहूंगा और इसके लिए मैं मदद लूंगा हमारे गणेश सर की। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्यारा, देखिए कितना सुंदर। हमको तो ऐसा लगता है कि इसको हम लोग अपने साथ ही रखे, साथ लेकर सोए। और लोगों ने जो है इसको काफी अंधविश्वास के तहत इसका जीना हराम कर रखा है, इसको बदनाम कर रखा, तो ऐसा करना नहीं है। आइए गणेश सर, आइए, अभी इधर पॉज कर दी, बोलो मत दीजिए। तो आपको मैं ये दिखाने के लिए मैंने गणेश सर की हमारी जो है मदद ली है, क्योंकि अगर इसको मैं ऐसे पकड़ूंगा तो काफी जोरदार तरीके से पंख को फड़फड़ाएगा, उससे वो डैमेज हो सकता है। तो आप देख सकते हो कि इसके पंख काफी लंबे हैं, जब ये उड़ता है तो काफी बड़ा दिखाई देता है। देखिए कितना सुंदर, कितना शानदार, कितना प्यारा, और इंसानों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता ये। इसे सिर्फ अपने शिकार से मतलब है, इंसानों से कोई लेना देना नहीं है इसका। देखिए कितना प्यारा, कितना बढ़िया। आपको थोड़ा सा पीछे के एंगल से व्यू करके दिखाता हूं एक बार। ये देखिए कितना बढ़िया, बहुत ही सुंदर प्राणी, बहुत ही सुंदर पक्षी। तो आपने देखा किस तरह जब वो पंख फैलाता है और आसमान की जो बुलंदियों को छूने की कोशिश करता है, उसको कितना सुंदर दिखाई देता है। लेकिन इसको उड़ते हुए ज्यादा देखने को मिलता नहीं, क्योंकि रात के वक्त उड़ता है। तो बस लोगों से एक हाथ जोड़कर गुजारिश है कि चाहे पक्षी कोई भी हो, चाहे वो उल्लू हो, चाहे वो कौवा हो, चिड़िया हो, तो जितना आप अच्छा काम कर सकते हो, जितना बचाने की कोशिश कर सकते हो या जितना पुण्य करने की कोशिश कर सकते हो उतना कीजिए। और एक कुदरत का जो दिया हुआ जो तोहफा है, जो पशु पक्षी जो कुदरत ने हमको जो दिया है, जो देखने को हमको मिलते हैं, उनका आनंद लीजिए, बस उनको तकलीफ मत दीजिए। और एक बार एक आखिरी में एक बात जरूर कहना चाहूंगा मैं, खासकर हमारे जो युवा पीढ़ी और हमारे जो छोटे जो बच्चे हैं जो पतंगबाजी करते हैं, जो पतंग उड़ाते हैं, तो उनसे एक गुजारिश है कि आप जब पतंग उड़ाएंगे तो कोशिश कीजिए कि किसी खुले मैदान में सोच समझकर पतंग उड़ाइए। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि ये जो मासूम पक्षी है, ये जो है मांझे के अंदर फंसकर, उस धागे के अंदर फंसकर अपनी तड़प कर अपनी जो है जान दे देते हैं। तो काफी दर्दनाक वाकया ऐसा हमने कई बार देखा है और इससे इंसानों को भी जो तकलीफ हो सकती है, तो ऐसा करना नहीं है। इसको खोलने के बाद इसका जो आकार है आप देख सकते हो, काफी बड़ा दिखाई देता है। ये देखिए कितना बड़ा दिखाई देता है, जब आसमान में उड़ता है तो ऐसा दिखाई देता है। देखिए कितना बड़ा और काफी मुलायम इसके जो है पंख है, देख सकते हैं आप। तो बस फिर मिलेंगे हम, फिर किसी जानकारी के साथ, या फिर मिलेंगे किसी ऐसे पक्षी के साथ, किसी सांप की जानकारी के साथ। तब तक के लिए हर बार की तरह ज्यादा नहीं बोलूंगा, बस इतना ही कहूंगा कि बस इस प्रकृति में जो ऊपर वाले ने जो प्राणी जो दिए हैं, जो जीव जंतु दिए हैं, कोशिश कीजिए कि उनको हानि ना पहुंचे, क्योंकि जान जो है सबको प्यारी है, चाहे वो इंसान हो, चाहे पशु हो, चाहे पक्षी हो। फिर मिलेंगे फिर किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। और अपना ख्याल रखिए और सभी का ख्याल रखिए। बस एक